नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको दिखाने वाले हैं एक शानदार खोया मावा और स्टीम बॉयलर सेटअप। देखिए, इस वीडियो में जो कढ़ाई आप देख रहे हैं ये स्टीम के जरिए गर्म होती है। खास बात ये है कि इस कढ़ाई में नीचे एक मोटर लगी हुई है जो पलटे को लगातार घुमाती रहती है। इसकी वजह से दूध कढ़ाई में चिपकता नहीं है और आप आराम से खोया, मावा, पनीर, रसगुल्ला जैसी मिठाइयाँ बना सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपने व्यवसाय में ये टेक्नोलॉजी शामिल करना चाहते हैं और गुणवत्ता के साथ साथ मेहनत भी बचाना चाहते हैं, तो इस मशीन का